जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक मशहूर सिरप हाइड्रोनिन डीएम के बारे में, जो कि नज़ला ज़ुकाम, खांसी, गले की खराश और एलर्जी से होने वाली खांसी के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद है। इसकी जो है एहतियात है वो नींद आ सकती है। 2 साल से कम उम्र के बच्चे के लिए डॉक्टर से ज़रूर मशवरा करें और बाकी बालिग अफराद और बड़े इसको जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। साइड इफ़ेक्ट्स जो है इसका वो नींद आ सकती है, मुंह खुश्क होता है, ये चक्कर आते हैं या मतली वगैरह होने लगती है। तो इस सिरप का इस्तेमाल तर्क कर दें। आपको मेरी वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। शुक्रिया।